पांडा और बच्चों ने आलू चिकन बनाने का प्लान बनाया। पांडा और उसके बच्चों ने आलू काटना शुरू किया और फिर लहसुन, प्याज और टमाटर काटा। पांडा के बच्चों ने नमक, हल्दी और मिर्च के डब्बे निकाले। हांडी चढ़ी, प्याज फ्राई हुई, तमाम मसाला जात, नमक, मिर्च, हल्दी डाली और सब ने मिलकर बड़ा सा चिकन ड्रम स्टिक हांडी में डाला। आलू डाले, मिक्स किया और आखिर में सब ने खुश होकर कहा, आलू चिकन तैयार है। नेक्स्ट एपिसोड के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।